चलो चलो बिस्मिल्लाह करो, शुरू करो तुझे। बोलो बोलो, कोई टेंशन नहीं। अस्सलाम वालेकुम यार, क्या हाल है? मेरा नाम है आशिक, तो तुसा देखते पे यूट्यूब चैनल आशिक परदेसी व्लॉग। हुण वेंदे पे आए अज बनाने चने का पुलाव। ਉਹਦੇ वास्ते आपको सामान की ज़रूरत है। वेंदे पे गिनण दोबारा जोल के तो आपको दिखे तो रेसिपी जी बनू तो शेयर करन। गड्डी जल्दी पी अगी ते बंदा आ वने बाहे वने विच ते वाल वेंदो तो सामान गिनम दो वाल तो शेयर करन रेसिपी। ठीक है वाल व्यूअर हुण वेंदे पे बंदा आ चुके हैं, सामान गिनते सा वाल तो रेसिपी शेयर करन। ये आ गयो व्यूअर और इतना सामान गिन सो आवाज और ये दरवाजे को पता है कि आलसी आ गए तो ऑटोमेटिक खोल वैसे था को ना खोलना खोलवान सेम सेम। देखो व्यूअर देखो स्टॉक एक हो गया ना मॉल। व्यूअर चेक करो तो आपको थोड़ा जा सामान गिनना है वो गिनने है। ये व्यूअर आप चाह के आयल माशाल्लाह देखो कि मैं सफेद। ये अंडे शंडे व्यूअर चेक करने ना। कोल्ड ड्रिंक आज तो कोल्ड ड्रिंक चाह यार, ये तो कोई कोल्ड ड्रिंक चाह हाय चाह गया। ये भी मिसाले चेक करो, मिसाले ये भी चौल चौल चेक करो यार वो खुले गिरने वाला। ये मिसाले खड़े मिसाले एक मिसाला ये भी होता है। ठीक है एक एक जैसे एक आयल गिन के वन डे रेसिपी तो शेयर करना अपना चना पुलाव। ठीक है भाई ओके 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 सर। चने सुबह दे भिगो के रख दिते से होने को उबाल के प्रेशर कुकर जितने उबलते ना सब मसाला तैयार कर चने पा से प्रेशर कुकर और बंद कर देने पे असा जितने मसाला तैयार कर प्रेशर कुकर चने और प्रेशर कुकर बंद कर मसाला तैयार करे सो पा दे खड़े मसाले और ऐड करते हैं 3 प्याज 5 अदद हरी मिर्च देखो कलर आगे माशाल्लाह प्यारा होने कर दे। टमाटर आए ऐड कर दे टमाटर 4 टमाटर वडे रखते टमाटर में कलर माशाल्लाह हुई थोड़ा ऐड कर दे नमक मिसाले चेक करो व्यूअर मिर्ची पाउडर को नहीं भेज जाली हर लाल मिर्च ये लाल मिर्च पाउडर ये है हल्दी ये A1 मिसाला। ठीक है इंदा 1 चम्मच सटे सो इंदा 1 चम्मच थोड़ा जा ज़्यादा इंदा 1 चम्मच ये हल्दी पाउडर है मिसाले ऐड। ठीक है थोड़ा जा ऐड करे तो पानी ताकि मिसाले सड़न ना। माशाल्लाह व्यूअर देखो मिसाले का कलर किमें आ चुके चने अपने उबलते तैयार हो चुके हैं। देख गिनो
माशाल्लाह फुल तो केड़ा केड़ा दाना थी गई और ये चने ऐड कर दसूँ मिसाले दे विच। ये माशाल्लाह चने ऐड हो चुके हैं और इन्हें पेसों 2 मिनट ने तड़का लगा के वल पेसों इतने चावल तोरे होंगे डबल पानी वल ये उबल वैसे पानी तो चावल साढ़े सौ। माशाल्लाह कैसा प्यारा कलर आ चुके चने ना भी मिक्स थी थे कलर अपना इन्होंने दे दिता है। पानी काटते से व्यूअर्स और पानी दा करें इंतज़ार उबलन तक और 4 तो 5 अदद वड्डी मिर्च हरी कट के चीर विच लाया हुआ है ये हम साढ़े सौ। पानी हुण माशाल्लाह उबल चुके हुण ऐड कर देसो चावल चावल धो के रख दिते थे हुण ऐड कर देसो चावल देखो माशाल्लाह चावल ऐड करते थे कलर चेक करो माशाल्लाह थोड़े को हिला के बस पानी थोड़ा जा चवीज वैसे वाले ने गुला दे दम थे और चने शने मिक्स थी वैसे